Everyone, how are you? It's very cold here. Anyway, welcome you all to my channel. What the fuck is going across India? What the fuck? I mean, in the name of digitalization, that is a part of making India, you are fucking with Indians in UP at Lucknow. Since 5 days, internet have been stopped. Yaar, ek jagah tum keh rahe ho, make in India or rape in India. Oh, that's a different story. And you are stopping internet. I mean, you are just confining people, and how you are expecting that we are going to become a very soon developed country? I don't think so. The way the things are going on, we can't be able, and we actually don't deserve to become developed country. Yeah, hum kya China ko surpass karne wale hain, this or that, ghanta karne wale hain. Unki internet tum dekho kya speed hoti hai. साला एक पेज खुलने में या 10 घंटे लग जाता है. लिटरली मजाक, अ वेरी ब्लंडर मजाक इज गोइंग ऑन अक्रॉस इंडिया. यू डोंट हैव एनी प्री प्लान फॉर NRC एंड CA, एंड यू जस्ट रेंडमली इम्प्लीमेंटेड CNA एंड NRC, एंड व्हाट द फक यू आर गेटिंग फ्रॉम दिस. Already the population of India is 130 plus crore, and you are going to impose overburden of this, the refuses. You don't have asylum, you don't have detention center, and how you impose it, man? How you just enacted it? Yeah, I don't think so. Just the way the things are going on through this, we are going to become, or we are actually, you are stucking yourself actually. Karoron ka loss ho jata hai, yeah, just because you are stopping internet. And nowadays it's like you are promoting digital India or making India, and you are stopping internet, you are stopping people to do anything, you are just confining, you are just restricting in any way, because the things are like, this is the way the things are going on. I mean, yeah, Kashmir mein 130 days plus internet nahi chal raha hai. Isse kya hai, matlab kya karna chahte ho wahan pe yaar. I mean, you can't do anything, yeah. Even banking sector, maybe yeah, kisi bhi, tum you are just confined kar rahe, tum ek, you are, you know, just destroying the things. Ye dekho. Let me read it out. As per the government instructions, the internet services have been temporarily stopped in your area, because of which you are not able to use these services. You will be able to use the internet services once we get direction from the government. Yahan par government ko main responsible to manta hi. Along with that, yahan par इंडियन जो सिटीजन्स हैं, वाई यू आर सो एग्रेसिव मैन? इज इट इट्स नॉट फीजिबल फॉर अस टू डू द थिंग्स इन ए डिसेंट, इन ए पीसफुल वे? नो नीड टू ऑलवेज लाइक सो एग्रेशन. इवन एग्रेशन इन एनी मैनर इज नॉट गुड. अल्टीमेटली सफर कौन कर रहा है? हम, तुम, एक कॉमन पीपल ही सफर कर रहे हैं. ऐसा तो नहीं है मोदी का इंटरनेट बंद हो रखा है. नहीं तो यार,
एक और चीज़ है, मैंने एनआरसी और सीएए को लेकर बहुत बंदे प्रोटेस्ट करे, तो एक रिपोर्टर ने पूछा, व्हाई यू आर प्रोटेस्टिंग, व्हाट आर द फ्लॉज यू आर फाइंडिंग इन एनआरसी एंड सीए। इसका आंसर बहुत रैंडम था, आई मीन उसका आंसर कुछ एक ऑथेंटिक आंसर नहीं था। ही वॉज लाइक सेइंग दिस और दैट, एंड दैट वॉज नॉट द आंसर फॉर दैट क्वेश्चन द एज लाइक द रिपोर्टर आस्क्ड। आई मीन तो तुम प्रोटेस्ट कर दो, यू मस्ट बी श्योर इनफ वाई यू आर डूइंग प्रोटेस्ट, यू मस्ट बी एनलाइटन योर सेल्फ, हैव ए गुड इंसाइट ओवर इट। रैंडमली हाँ वो कर रहा, भेड़ चाल में लगे हुए हो। एटलीस्ट अगर मैं प्रोटेस्ट करूँ, मुझे पता होना चाहिए कि मैं क्यों प्रोटेस्ट कर रहा हूँ, क्या इसमें फ्लॉज है, क्या क्या लैकिंग्स है इसमें। तो ये सब चीज़ें यार, ये भी समझना ज़रूरी है। आई मीन सिर्फ एंड पब्लिक प्रॉपर्टी को किसी भी मैनर में, किसी भी तरीके से, इन एनी, इवन यू आर डिस्ट्रॉइंग सिंगल पैनी ऑफ इट, हु यू आर टू डू सो, यू आर नॉट सपोज टू डू सो मैन, थिंक अबाउट इट। कोई भीड़ चाल नहीं है यार, क्या मतलब, क्या सिर्फ ठीक है ओवर पॉपुलेशन है, इसका क्या मतलब, कुछ भी मतलब कुछ भी नाटक करोगे। और यार हम पुलिस को बोल रहे हैं यार फायरिंग कर दिया, दिस हो रहा है यार, इतनी क्राउड को हैंडल करना, इज इट, डू नॉट थिंक सो, इज नॉट दैट इजी। ठीक है, इट्स नॉट राइट टू यू नो यूज दिस काइंड ऑफ वेपन्स, आई डू एग्री, लेकिन इतनी ज़्यादा वॉयलेंट, या तुम पुलिस वालों पे तुम यू नो पत्थर वगैरह फेंक रहे हो, दे आर ऑल्सो ह्यूमन बींग्स यार, इट जस्ट मैटर दे आर पुलिस पर्सन, दे आर कॉप्स, आई मीन मोर देन एनीथिंग दे आर ह्यूमन बींग, तो बिहेव लाइक ए ह्यूमन बींग, एंड ह्यूमन पे हम किसी कोई पत्थर नहीं फेंकते हैं। सो बहुत सारी चीज़ें हैं जो सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है बिफोर टू इम्प्लीमेंट एनआरसी एंड सीएए। गवर्नमेंट हैज़ टू टेक अ राइट एक्शन टूवर्ड्स इट, आई मीन गवर्नमेंट हैज़ टू मेक द थिंग्स स्टेप बाई स्टेप, लेट द पीपल नो, लेट द नो द ओपिनियन ऑफ द पीपल, हाउ दे आर गोइंग टू, आई मीन व्हाट्स, हाउ दे आर गोइंग टू टेक इट, और वट आर द शॉर्ट कमिंग्स, वट आर द फ्लॉज दे आर फाइंडिंग, एंड रेक्टिफाइड देन इम्प्लीमेंटेड। दिस इज द राइट प्रोसेस टू इम्प्लीमेंट, बट द वे द गवर्नमेंट डिड इट, दैट इज नॉट राइट यार। बिफोर टू प्रेजेंट एनी थिंग टू एनी पर्सन, यू विल लाइक डू योर टास्क, आई मीन यू विल ट्राई टू इराडिकेट एनी सॉर्ट्स ऑफ फ्लॉज यू आर फाइंडिंग, एंड देन यू विल प्रेजेंट एनी थिंग टू एनी पर्सन, और यू विल प्रेजेंट द थिंग्स रैंडमली, एंड लेटर ऑन यू विल से ओके वी विल सी द वट एवर द वट एवर द यू नो कॉन्सिक्वेंसेज आर गोइंग टू कम, वी विल गोइंग टू टैकल लेटर ऑन, दिस इज नॉट राइट, एंड दिस इज नॉट द राइट वे टू डू एनी थिंग, आई डोंट थिंक सो, दिस इज समथिंग वॉट यू आर एक्चुअली मेकिंग क्रेस। सब बहुत सारी चीज़ें हैं, हमें भी अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है। अगर हम या किसी चीज़ को पोलाइटली कॉन्वे करेंगे तो गवर्नमेंट को भी मानना ही पड़ेगा। गांधी जी ने कौन सा एटम बम गिरा दिया था, नहीं किया था यार, कुछ ऐसा नहीं किया था, ही फॉलोड द सिंपल पाथ ऑफ नॉन वायलेंस, एंड एक्चुअली इट वर्क फॉर इंडिया, दैट्स वाई वी आर इंडिपेंडेंट कंट्री यार। इंटरनेट बंद हो रहा है, सफ़र कौन कर रहा है, सिंपल सा क्वेश्चन, वी आर सफरिंग फ्रॉम दिस, एंड एज लॉन्ग एज वी आर सफरिंग फ्रॉम दिस, हाउ कैन यू एक्सपेक्ट यार, यू नो ईच एंड एवरी पर्सन ऑन दिस अर्थ, स्पेशली इन इंडिया, वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर आर कंट्री ग्रोथ यार, इट्स नॉट अबाउट ओनली गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल, इच एंड एवरी पर्सन
इज रिस्पॉन्सिबल फॉर आर कंट्री ग्रोथ, ये समझना जरूरी है। अरे मेरा क्या जाता है, अब इतनी करोड़ों का लॉस हो चुका है ऑलरेडी, उसको कौन कॉम्पनसेट करेगा? गवर्नमेंट आर गोइंग टू कॉम्पनसेट एंड हाउ दे आर गोइंग टू, ऐसा कोई पेड़ तो है नहीं कि हाँ पेड़ तोड़ लिया। दे विल इंक्रीज टैक्स रेट एंड सो मैनी थिंग्स एंड नाउ वो लोग इन्फ्लेशन हो गया। जो चीज़ें हैं उसको डिस्ट्रॉय मत करो ना यार, ये कोई रॉकेट साइंस तो ऐसा कुछ है नहीं कि बहुत बड़ा एल्जेब्रिक कैलकुलेशन में समझा रहा हूँ जो इज वेरी डिफिकल्ट एंड स्टैंड। आई डोंट थिंक सो। तो हैव सम पेशेंस, हैव सम यू नो ट्रैंक्विलिटी, लाइक ओके लिट द थिंग्स, लेट्स सी वट वी कैन डू, और डू प्रोटेस्ट। या प्रोटेस्ट इज समथिंग लाइक यू आर नॉट हैप्पी विथ इट, यू आर लाइक यू आर यू वॉन्ट सम काइंड ऑफ चेंजेस अमेंडमेंट इन इट, इट्स फाइन, बट डोंट डू वायलेंस दिस और दैट। दिस इज समथिंग वट नॉट नॉट राइट एट ऑल एज फार एज वट एवर यू आर डूइंग। इससे क्या हो जाता है, जो मेन मोटिव होता है वो कहीं ना कहीं हाइड हो जाता है। और अब देखो यही चीज़ें तो हो रही है, मैं बोलने वाली बात है, प्रैक्टिकली तुम देख रहे हो। नाउ द थिंग्स आर एंटी नेशनल काइंड ऑफ थिंग्स आर कमिंग, दे आर नॉट प्रोटेस्टर, दे आर एंटी नेशनल्स, दो दे आर प्रोटेस्टिंग, आई मीन दे आर प्रोटेस्टर्स, बट द वे ही और शी डिड दैट वॉज नॉट राइट। आई होप यू आर गेटिंग यार, कम ऑन, थोड़ा यार अंडरस्टैंडिंग बढ़ाना चाहिए और चीज़ों को हमें शॉर्ट आउट करनी चाहिए इंस्टेड कि हम चीज़ों को वर्स करें। और इट्स अबाउट नॉट, इट्स नॉट लाइक आई एम सेइंग वॉट एवर द थिंग्स ऑन माई पर्सनल बेसिस, नो, एज फार एज कंट्री इज कंसर्न आई एम सेइंग, एंड आई लिव इन दिस कंट्री सो आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर टू अपलिफ्टमेंट ऑफ माई कंट्री इन ऑल एरियाज। तो यार पहली बात तो मैं बोलूँगा, एक NRC और CRA को थोड़ा अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है, कोई फ्लॉज है प्रोटेस्ट करने में, कोई बुराई है, बट डोंट क्रिएट एनी काइंड ऑफ केओस, डोंट लाइक यू नो टू डिस्ट्रॉय पब्लिक प्रॉपर्टी इन एनी वे, इन एनी मैनर, एट एनी कॉस्ट इज नॉट राइट। सो बहुत सारे लोग पास्ट अवे हो चुके हैं, मर चुके हैं जस्ट बिकॉज ऑफ दिस वॉयलेंस, एंड लॉट्स ऑफ थिंग इज लाइक केम आफ्टर दिस प्रोटेस्ट, आई मीन द क्रुएलिटी सोन बाय द पुलिस यार। लेकिन वही है, पुलिस अपने मन से कुछ नहीं करती है, ऊपर से ऑर्डर्स आते हैं, और जब चीज़ें एकदम वर्स हो जाए, जब चीज़ें हैंडल करना बिल्कुल मुश्किल हो जाए, तो पुलिस भी क्या करे, दे डोंट हैव एनी अदर ऑप्शन अपार्ट फ्रॉम दिस। अब जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो भी तो है इतने वायलेंट, इतने एग्रेसिव है, पुलिस के पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है। ये भी एक है यार, आई मीन इसको भी अगर तुम देखो तो मेक सेंस। तो यार अल्टीमेटली हमारी कंट्री की बदनामी हो रही है, हमारी कंट्री में लॉसेस हो रहे हैं। अब इंडिया ऐसे तो है नहीं कि यार वट एवर द थिंग्स हैपनिंग अक्रॉस इंडिया दैट इज़ ओनली लिमिटेड टू इंडिया, नथिंग लाइक दैट ना, सारे वर्ल्ड हमें देख रही है और कैसा इम्पैक्ट पड़ रहा है। कोई अगर इंडिया और इनक्रेडिबल इंडिया, दिस और दैट इंडिया, और वो इंडिया आना चाहे और दिस काइंड ऑफ थिंग्स ही और शी विल सी और फाइंड, डू यू थिंक दे विल लाइक टू कम टू इंडिया? आई डोंट थिंक सो। अब पाकिस्तान है यार, पाकिस्तान में पता नहीं कब बम गिर जाए, कब गोली चले,
So like, I have the scarcity, I mean, I'm scared of to go Pakistan. Like, impact bana hua hai. Ho sakta Pakistan is not that bad, but the way the things are portrayed and the way the things I have seen, I am afraid of. America is a good country, like this or that. Is a good image. He carry good image. हाँ मैं जाना चाहूँगा, क्यों नहीं जाना चाहूँगा? सो बेसिकली व्हाट आई मीन टू से, डोंट रूइन द इमेज, द इनक्रेडिबल इमेज ऑफ इंडिया. दिस इज ऑल आई वांट टू से गाइस. और इंटरनेट नहीं होने से बहुत दिक्कत आ रहा है. लेट मी चेक इट आउट. एज लाइक देयर इज नो इंटरनेट एट ऑल. And this is very, you can see, this is very nasty. I mean, the things are, most of the things are online, and we are, at least I'm feeling like very confined. It is something like I'm imprisoned. I know, I'm totally imprisoned, and I like somebody just, confined me. So I would like to request to the government that please, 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 please remove restriction over internet and let us use internet. This is all I want to say, and I think please do the protest peacefully manner and don't destroy or spoil or create any sort of chaos across India. India is a peaceful country. Let them peaceful. Right. So this is all I want to say. Have a great day, guys. Take care of yourself. अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो. दिस चैनल इज फॉर यू. आई ऑलवेज मेक्स videos on different issues, different concepts, different. This I have not confined myself to one genre or one area. So it's like the things are happening across India is very nasty. So I'm talking about it. So basically, I make awareness across India or for the world, throughout the world. This is the whole sort of intention of this channel. So have a great day. Take care of yourself. Have a great day.